মেয়েদের বিকাশ মানে সমাজের সবার গর্ব। এখন মেয়েদের কাছে অসম্ভব বলে কিছুই নেই। আজকাল বহু মেয়ে দেশে বিদেশে বিভিন্ন কাজে দক্ষতার ছাপ রেখে এগিয়ে চলেছে। মেয়েদের সশক্তিকরণে ও সামগ্রিক বিকাশে অনেকেই অগ্রণী ভূমিকা গ্রহণ করেছে। তার মধ্যে অন্যতম নজর কাড়লো ফারাক্কা এনটিপিসি। মঙ্গলবার এনটিপিসির উদ্যোগে সিএসআর সহযোগিতায় বালিকা সশক্তিকরণ মিশন কার্যক্রমের আনুষ্ঠানিক শুভ সূচনা হলো। কালিয়াচক 3 নম্বর ব্লকের ফারাক্কা এনটিপিসি টাউনশিপের রবীন্দ্র ভবনে সাড়ম্বরে কয়েক ঘন্টার অনুষ্ঠান চলে। প্রদীপ প্রজ্বলনের মাধ্যমে অনুষ্ঠানের শুভ সূচনা করেন প্রধান অতিথি সহ বিশিষ্টজনেরা। সমবেত সঙ্গীত, কবিতায় গানে আবৃত্তি, ভাষণ সহ একগুচ্ছ অনুষ্ঠান পরিবেশিত হয়। প্রধান অতিথি হিসেবে উপস্থিত ছিলেন এনটিপিসির রিজিওনাল ইস্ট এক এক্সিকিউটিভ ডিরেক্টর শ্রী DSGSS বাবজি। বিশেষ অতিথি হিসেবে উপস্থিত ছিলেন পাটনা সুজাতা লেডিস ক্লাবের সভাপতি ডি রত্নাকুমারী, সংশ্লিষ্ট জনসংযোগ আধিকারিক আনাম বুখারি সহ বিভিন্ন কর্মকর্তারা। প্রধান অতিথি শ্রী DSGSS বাবজি বলেন, অল্প বয়সী মেয়েদের জন্য আমাদের এই কার্যক্রম শুরু থেকেই উপযুক্ত প্রশিক্ষণ নিয়ে সশক্তিকরণে এগিয়ে যাবে। পশ্চিমবঙ্গের 18টি স্কুল থেকে 90 জন ছাত্রী ও পার্শ্ববর্তী ঝাড়খণ্ডের 6টি স্কুল থেকে মোট 30 জন, অর্থাৎ 24টি স্কুলের মোট 120 জন ছাত্রী এই বালিকা সশক্তিকরণ রেসিডেন্সিয়াল ওয়ার্কশপে অংশগ্রহণ করে। এদিনের সূচনা অনুষ্ঠান ঘিরে 675 আসন বিশিষ্ট রবীন্দ্র অডিটোরিয়াম কানাই কানাই ভরে যায় ছাত্রছাত্রী, শিক্ষক শিক্ষিকা, অভিভাবক, এনটিপিসির কর্মী থেকে আধিকারিক উপস্থিতিতে। এই প্রশিক্ষণ চলবে। প্রশিক্ষণে দেওয়া হবে জুতো, পোশাক, পঠন পাঠন, সাংস্কৃতিক, মানসিক, ক্রীড়া, বিভিন্ন ক্ষেত্রে বিকাশের উপর গুরুত্ব আরোপ করে যাতে কম বয়সী মেয়েরা শুরু থেকে সামগ্রিক জ্ঞান আহরণ করে এগিয়ে যায়। ছেলেদের সাথে মেয়েরা সামনে এগিয়ে চলেছে এই বার্তা দেওয়া হয়। মেয়েদের সশক্তিকরণ কার্যক্রম অবশ্যই আজকের দিনে এক গুরুত্বপূর্ণ কার্যক্রম, অনেকেই প্রশংসা করেন। এতে ছোট থেকে মেয়েরা সমৃদ্ধ হবে, আসক্তিকরণই এগিয়ে যাবে। ছাত্রছাত্রী, অভিভাবক ও শিক্ষক উপস্থিতিতে বালিকা শক্তি বিকাশ প্রকল্প সূচনা হলো মালদার PTS NTPC-র রবীন্দ্র ভবনে। 29 মে থেকে চলবে 25 জুন পর্যন্ত। মঙ্গলবার আনুমানিক সূচনা হলো। প্রোগ্রাম হো রহে হ্যায়, ইয়ে কাউন কর রহে হ্যায়, আর ইসকে উদ্দেশ্য ক্যা হ্যায়, ইসকে কিউ কর রহে হ্যায়, ইয়ে প্রোগ্রাম किसको लेके कर रहे हैं, ये सब जरा सा बताइए। कहीं ये NTPC CSR का तहत कर रहा है। ये बालिकाओं 10 to 12 ईयर्स ऑफ एज इम्प्रेशन एज वो बालिकाओं के लिए है। इट इज़ कॉल्ड, इसको बोलते हैं गर्ल एम्पावरमेंट मिशन, सशक्तिकरण, बालिका सशक्तिकरण मिशन, सशक्तिकरण। इसका उद्देश्य है जो वो इम्प्रेशनेबल एज में होता है उसमें उसको एक मोड मिल जाएगा, उसको एक नया इनपुट दे देंगे। एक महीना हमारे पास, लगभग एक महीना हमारे पास रखेंगे। ये प्रोग्राम में मैथमेटिक्स, इंग्लिश, साइंस जैसा सब्जेक्ट के साथ साथ स्किल डेवलपमेंट करेंगे, लाइक डांस, माइंड प्रोग्राम, कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ेगा और उसका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आत्मविश्वास और बढ़ेगा, आत्मनिर्भर बनेंगे लड़कियों का। बाद में वो जो भी करना है उसको एक नया कॉन्फिडेंस मिलेगा, अपना सपना साकार होने के लिए हम उसको मदद करने के लिए प्रोग्राम कर रहे हैं। हर साल करते हैं, गवर्नमेंट स्कूल से लेके हर स्कूल से 5 लड़कियों को लेते हैं, फिफ्थ जाने वाले। ये प्रोग्राम फर्स्ट टाइम हुआ? नहीं, ये 2018 से स्टार्ट किया NTPC में, इधर हमने स्टार्ट किया फरक्का में 2019 में। कोविड के कारण एक दो बैच नहीं हुआ, आज तक लगातार हर साल हो रहा है। 120 लगभग 120 बालिकाओं को ये प्रोग्राम में आपका मैसेज क्या है? ये प्रोग्राम में हमारा मैसेज है लड़कियों को आगे बढ़ाने के लिए, उनको शिक्षा देंगे एक महीना, उनको एक्सपोज करेंगे तरह तरह के स्किल्स के लिए, योगा से लेकर के डांस, डिफेंस, सेल्फ डिफेंस और सब्जेक्ट्स रिफ्रेश कराएंगे। वो मेरिट भी बढ़ेगा, आत्मविश्वास भी बढ़ेगा और स्किल सेट डेवलप होगा, वो आगे बढ़ेंगे। सब जी, आपका डिजिग्नेशन और प्लीज नेम योर। हाँ, मेरा नाम है श्रीनिवास बाबजी, रीजनल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ईस्टर्न रीजन वाला। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। सीएसआर का तहत कर रहे हैं। ये
बालिकाओं 10 to 12 ईयर्स ऑफ एज इम्प्रेशनेबल एज वो बालिकाओं के लिए है। इट इज़ कॉल्ड, इसको बोलते हैं गर्ल एम्पावरमेंट मिशन, सशक्तिकरण, बालिका सशक्तिकरण मिशन, सशक्तिकरण। इसका उद्देश्य है जो वो इम्प्रेशनेबल एज में होता है उसमें उसको एक मोड मिल जाएगा, उसको एक नया इनपुट दे देंगे। एक महीना हमारे पास, लगभग एक महीना हमारे पास रखेंगे ये प्रोग्राम में। मैथमेटिक्स, इंग्लिश, साइंस जैसा सब्जेक्ट्स के साथ साथ स्किल डेवलपमेंट करेंगे, लाइक डांस, माइंड प्रोग्राम, कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ेगा और उसका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आत्मविश्वास और बढ़ेगा, आत्मनिर्भर बनेंगे लड़कियों का। बाद में वो जो भी करना है उसको एक नया कॉन्फिडेंस मिलेगा, अपना सपना साकार होने के लिए हम उसको मदद करने के लिए प्रोग्राम कर रहे हैं। हर साल करते हैं, गवर्नमेंट स्कूल से लेकर हर स्कूल से 5 लड़कियों को लेते हैं, फिफ्थ का जाने वाले। ये प्रोग्राम फर्स्ट टाइम हुआ? नहीं, ये 2018 से स्टार्ट किया NTPC में, इधर हमने स्टार्ट किया फरक्का में 2019 में। कोविड के कारण एक तो बैच नहीं हुआ, आज तक लगातार हर साल हो रहा है, 120 लगभग 120 बालिकाओं को। ये प्रोग्राम में आपका मैसेज क्या है? ये प्रोग्राम हमारा मैसेज है लड़कियों को आगे बढ़ाने के लिए, उनको शिक्षा देंगे एक महीना, उनको एक्सपोज करेंगे तरह तरह के स्किल्स के लिए, योगा से लेकर के डांस, डिफेंस, सेल्फ डिफेंस और सब्जेक्ट्स रिफ्रेश कराएंगे। वो मेरिट भी बढ़ेगा, आत्मविश्वास भी बढ़ेगा और स्किल्स सब डेवलप होगा। साहब जी, आगे बढ़ेंगे। साहब जी, आपका डिजिग्नेशन और प्लीज़ नेम योर। मेरा नाम है श्रीनिवास बाबजी, रीजनल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ईस्टर्न रीजन में। थैंक यू सर।